आईफोन की भाई तारीफ करनी पड़ेगी, क्योंकि अगर आपने ध्यान से नोटिस किया हो तो सारे एंड्रॉइड फोन अपने फोनों में कर्व डिस्प्ले का यूज कर रहे हैं, लेकिन आईफोन ही ऐसा इकलौता फोन है जो अपने फोनों में कर्व डिस्प्ले का यूज नहीं कर रहा है। मतलब एप्पल वालों ने कसम खा रखी है कि एंड्रॉइड वाले अपने फोनों में चाहे 3D कर्व डिस्प्ले ले आए या फिर 4D, लेकिन हम अपने फोनों में कर्व डिस्प्ले का यूज बिल्कुल नहीं करेंगे। और आपने ये चीज भी देखी होगी कि सारे एंड्रॉइड फोन आईफोन की कॉपी करने में लगे पड़े हैं, चाहे वो कैमरा मॉड्यूल हो या फिर ओवरऑल लुक्स, लेकिन एप्पल ने आज तक किसी भी फोन की कॉपी नहीं की। और यही कारण है कि एप्पल आज तक एक ट्रस्टेड फोन